Welcome friends, in this video I shall be talking about role of expectation in macroeconomics. In this video I shall be covering the basic aspects of expectation, and in the next video I shall be going for the advanced topics in expectations, and that video too will be more important from point of view of the exam. This however shall cover the basic aspects of the expectations. Let us start. Well guys, expectations play an important role in economic theories that underpin most macroeconomic models. Well, don't you people think you are watching this video in anticipation, in expectation that it will be of some help to you in your exams. So expectations are there everywhere basically. Without expectation, no one does anything. So we are here exploring one example. Planning for future is a central part of economic life. For example, an individual while deciding about his current consumption would like to take into consideration his future income as well. Obviously, you know, when you decide about how much to consume today, you will not only consider today's income, but you will also be considering what your future income is going to be. So the expectation is, you know, playing its part. Well, there are two assumptions: adaptive expectations and rational expectations. We will be dealing in detail with these in the latter part as well. So for the basic meaning of adaptive expectation, these depend only on past observation of the variable in question. Most econometric models developed in 60s and 70s employed this assumption. Rational expectation, well, this theory says that individuals base their decisions on three primary factors: human rationing, information available to them, and past experience. Don't you worry, I shall be explaining this in detail very soon. Now, importance of expectation in macroeconomics. Well, my dear friends, वैसे तो बहुत सारे तरीके हैं जिसके थ्रू हम ये पता लगा सकते हैं कि वाकई में बिना एक्सपेक्टेशन के मैक्रो इकोनॉमिक्स नहीं पॉसिबल, लेकिन तीन मेन मॉडल्स माने जाते हैं या तीन मेन एग्जांपल्स हैं जिसके थ्रू हम बात करेंगे व्हाई एक्सपेक्टेशंस प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन मैक्रो इकोनॉमिक्स. सो फर्स्ट वन इज एक्सपेक्टेशन इन केनेडियन ISLM मॉडल. वेल गाइस, बिफोर आई स्टार्ट दिस, मैं आपके लिए कुछ बना देता हूँ. याद करिए, केनेडियन जो ISLM मॉडल है उसको लिक्विडिटी ट्रैप भी कहते हैं. उसमें LM हॉरिजॉन्टल होता था और IS डाउनवर्ड स्लोपिंग. और इसमें हम आपको पिछले चैप्टर्स में बता चुके हैं कि इसमें एक्सपेंशनरी फिस्कल पॉलिसी वाज ऑफ ग्रेट इफेक्ट बिकॉज यू सेड देयर इज नो क्राउडिंग आउट. सो कीप दैट इन माइंड व्हाइल वी एक्सप्लोर दिस. सो एक्सपेक्टेशन इन केनेडियन ISLM मॉडल, अकॉर्डिंग टू दिस व्यू द IS कर्व इज वॉलाटाइल एंड LM कर्व इज हॉरिजॉन्टल. नाउ LM इज हॉरिजॉन्टल मेक सेंस, IS वॉलाटाइल, व्हाट डू वी मीन बाय दैट, आइए बताते हैं. The volatile IS curve arises in Keynes' point of view because firms' expectation about the future profitability of their investment projects are themselves highly volatile. They are also known as animal spirit, that is a spontaneous urge to action rather than inaction. बच्चे, metaphorically बोला गया है animal spirit, इसका मतलब है अगर आप किसी animal को गुस्सा करते हैं तो वो react करेगा, प्यार करते हैं तो भी react करेगा, वो idle नहीं बैठा रहेगा. ऐसे ही firms हैं, अगर firms को future में कोई भी investment opportunity मिलेगी, they will pounce on it, they will act, they will react, they will action, you know, they will have some action towards it, they will not be sitting idle. So Keynes का ये expectation था कि अगर कुछ भी आप investor के फायदे के लिए कुछ भी policy लाओगे, rather producer के फायदे के लिए, तो वो ज़रूर से react करेगा. So thus given a chance, firms will act, and that is the expectation here. Now according to Keynes' point of view, demand of money for the typical individual holds a view or an expectation of what the future interest rate is likely to be. तो सपोज एक इंडिविजुअल है, वो ना उसकी एक एक्सपेक्टेशन है कि फ्यूचर में सपोज एक पर्टिकुलर रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा, से 10%. सो इफ द एक्चुअल इंटरेस्ट रेट इज बिलो इट्स एक्सपेक्टेड वैल्यू, द इंडिविजुअल एक्सपेक्ट्स द इंटरेस्ट रेट टू राइज. तो अगर सपोज अभी 8% है, उसने एक्सपेक्ट किया 10%, तो उसके अब आगे उम्मीद होगी कि अभी ये बढ़ेगा, 10% बनेगा. सो हेंस द प्राइस ऑफ बॉन्ड्स टू फॉल. अब ये वाला सेंटेंस अगर किसी को भी सीखना है तो उसको ये सीखना जरूरी है कि देर इज एन इनवर्स रिलेशन बिटवीन प्राइस ऑफ बॉन्ड एंड रेट ऑफ इंटरेस्ट. मैं पहले वो सिखा देता हूँ. एक एग्जांपल लेते हैं. सपोज प्राइस ऑफ बॉन्ड इज 100, सपोज शेयर का प्राइस है, उस पर आपको यील्ड जो है वो मिल रहा है 5 रुपीज, तो क्या मैं कह सकता हूँ आपका रिटर्न या इंटरेस्ट विल बी 5%? यस सर.
Now, if I say this price of bond in secondary market, stock exchange, whatever you want to call it, has increased to 125. That means if now I want to have such a bond, I need to shell out 125 rupees. But my dear friends, the yield will be given on the face value only. That again will be 5 rupees. So what shall be your return in this case? You spend 125, get 5 as yield. So don't you think rate of interest is 4%? So that's how, Mera Bacha, we say that there is an inverse relationship between price of bond and rate of interest. So these will, for each individual, or there will rather, for each individual be some actual rate of interest so low that the expected losses from holding bonds just outweigh the interest earned on them. At this interest rate, known as critical rate of interest, here demand for money becomes extremely responsive to change in rate of interest. If the interest rate falls below the critical rate, the individual fearing capital losses and bond holding will wish to hold no bonds, and her demand for money will increase sharply. इसका मतलब सिंपल है, याद करिए लिक्विडिटी ट्रैप, आप चैप्टर 5 की वीडियोस भी देख सकते हैं। मैंने आपको बताया था लिक्विडिटी ट्रैप में रेट ऑफ इंटरेस्ट बिल्कुल लोएस्ट हो जाता है, उसके नीचे नहीं जा सकता। तो डोंट यू थिंक एक रैशनल इंडिविजुअल की एक्सपेक्टेशन अब ये होगी कि अब ये रेट ऑफ इंटरेस्ट नीचे तो जा नहीं सकता, अब तो सिर्फ देयर इज ओनली वन वे, दैट इज अप। और अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट अप गया तो आपको पता है देर इज एन इनवर्स रिलेशनशिप बिटवीन रेट ऑफ इंटरेस्ट एंड प्राइस ऑफ बॉन्ड। तो अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा, अप गया, तो प्राइस ऑफ बॉन्ड गिरेगा, प्राइस ऑफ बॉन्ड गिरा तो फिर इनको कैपिटल लॉसेज हो जाएंगे। सो ड्यू टू दैट फियर लोग फिर बॉन्ड में पैसे लगाएंगे ही नहीं, सारे पैसे अपने पास रख लेंगे। डोंट यू पीपल थिंक, यहाँ पर भी एक्सपेक्टेशन का ही रोल है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा और हमारा प्राइस ऑफ बॉन्ड गिर जाएगा। So it is this extreme responsiveness of the demand for money to changes in the rate of interest, also known as liquidity trap, which makes the LM curve horizontal and implies that sharp fluctuations in AD will occur in response to shift in IS. Expectation therefore play a key role in elementary Keynesian analysis. IS mein to, you know, assume, to expect ki IS volatile rahega, LM mein to assume ki ye horizontal rahega. इसका उल्टा हो जाता अगर ये होता, इफ एक्सपेक्टेशन अबाउट द फ्यूचर प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट वर कॉन्स्टेंट बट एक्सपेक्टेशन अबाउट द फ्यूचर रेट ऑफ इंटरेस्ट रेट वर हाईली सेंसिटिव टू द करंट वैल्यू ऑफ इंटरेस्ट रेट, देन आईएस कर्व मे नॉट बी वोलेटाइल एंड एलएम मे नॉट बी हॉरिजॉन्टल। तो हमने रोल ऑफ एक्सपेक्टेशन देखा कैनेडियन मॉडल ऑफ आईएस एलएम में। आइए एक और एग्जांपल देते हैं, एक्सपेक्टेशन एंड कंजम्पशन फंक्शन, इसको हम यूनिट 4 में भी सिखाएंगे। We take an example of permanent income hypothesis. The essential idea is that when deciding the level of their consumption expenditure, people will take into account a fairly long-term view of their income prospect. एक बात बताइए, एक गरीब आदमी है, बहुत डेली वेज पे काम करता है, तो उसको अगर आज थोड़ा ज़्यादा खर्चा करना पड़ने की ज़रूरत पड़ जाए तो डोंट यू थिंक ही विल थिंक ट्वाइस, क्योंकि ही इज़ नॉट श्योर अबाउट कि फ्यूचर में इनकम कहाँ से आएगी, नहीं आई तो वो कैसे खर्चा चलाएगा। लेकिन एक व्यक्ति जिसकी परमानेंट इनकम है सिर्फ 5 लाख रुपीज़ पर मंथ और वो 4 लाख रुपीज़ पर मंथ खर्चता है, सपोज इस मंथ अगर उसको 450 खर्चने की नौबत आ गई, कोई त्यौहार है या कुछ है, स्टिल वो खर्च लेगा क्योंकि उसे पता है अगले महीने आ जाएगी इनकम। So consumption depends on your permanent income. Thus, when deciding how much to spend in any month or a year, they will not consider only the income in a month or a year. Instead, they will see their permanent income, which depends again on expectations. The actual value of consumption of total spending in an economy depends then on an expected variable, in this case, expected or permanent income. Again, we see the use of expectation. Dhyan se samajhna. If rise in actual income causes a rise in expected, yani permanent income, consumption expenditure will rise. But if actual income rises, expected income doesn't, toh consumption nahi badhega. So this has macroeconomic implication. For example, government expenditure incurred increases, which should increase income in the economy, but consumption depends on permanent income. Thus, if it rise in government expenditure, expected income, if it doesn't change, then we may not say the एक्चुअल मल्टीप्लायर प्रोसेस। अब तक हम क्या कहते हैं, ओ गवर्नमेंट स्पेंडिंग बढ़ेगी, ऑटोनॉमस स्पेंडिंग बढ़ेगी, मल्टीप्लायर प्रोसेस होगा और इनकम बढ़ जाएगी। वेल, इतना आसान नहीं है, आपको इसमें अब ये एलिमेंट ऐड करना पड़ेगा कि अगर ऑटोनॉमस स्पेंडिंग बढ़ेगी तो उससे लोगों की कंजम्पशन बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी। कैसे, हम ये देखेंगे कि ऑटोनॉमस स्पेंडिंग बढ़ने से लोगों की जो इनकम बढ़ी है, वंस एक्सपेंडिचर इज अनदर इनकम, उसमें से कितने लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि उनकी परमानेंट इनकम बढ़ी है। तो अगर परमानेंट इनकम बढ़ी है तो कंजम्पशन में ज़्यादा फर्क आएगा, अगर उन्हें लगता है परमानेंटली इनकम नहीं बढ़ी, टेम्परेरी है, तो फिर वो मल्टीप्लायर प्रोसेस उतना इफेक्टिव नहीं रहेगा। थर्ड एग्जाम्पल, एक्सपेक्टेशन एंड नेचुरल रेट। आप याद करो मैंने आपको ब्लैंचार्ट चैप्टर 6 में सिखाया था डिटर्मिनेशन ऑफ NRU विद द हेल्प ऑफ वेज सेटिंग, प्राइस सेटिंग, उसमें भी एक्सपेक्टेशन का रोल था। देखो,
In this, we will see the natural rate of unemployment. We know that workers are not interested in nominal value of their wage, but in the real wages. But workers know the value of nominal wages they are getting, but they cannot know for certain what the prices of all goods will be when they come to buy them. Obviously, see, मेरे को salary मिल रही है, मुझे पता है इतने पैसे मिल रहे हैं. Future में मेरे को बोल दिया मेरे एम्प्लॉयर ने कितने पैसे मिलेंगे, चलो मुझे ये भी आइडिया हो गया, बट फ्यूचर में गुड्स का प्राइस क्या होगा वो थोड़ा ना मुझे पता है. तो रियल वेज के बारे में मैं अनसर्टेन हूँ. सो दे विल देयरफॉर हैव टू फॉर्म एन एक्सपेक्टेशन ऑफ व्हाट द जनरल प्राइस लेवल विल बी. इफ देयर नॉमिनल वेज एंड देयर एक्सपेक्टेशन ऑफ जनरल लेवल ऑफ प्राइसेस टुगेदर मेक देम थिंक दैट देयर रियल वेज इज हाई, दे विल सप्लाई मोर. इकोनॉमिक इम्प्लीकेशन जबरदस्त है जी. Now imagine an increase in aggregate spending which is tending to raise prices and is encouraging firms to raise their nominal wage rate that they are offering to workers in order to attract more labor. Now if workers correctly foresee the rise in prices, they will realize that the higher nominal wage that they are being offered do not imply higher real wage and will therefore not supply more labor. तो अब वो एक्सपेक्टेशन कैसी करते हैं आपके वर्कर्स रिगार्डिंग प्राइसेस, दैट विल एक्चुअली सी और डिसाइड वेदर आउटपुट बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा. सो दस द इंक्रीज इन एग्रीगेट स्पेंडिंग विल हैव लिटिल और नो इफेक्ट ऑन एम्प्लॉयमेंट और इट विल बी अदर वे अराउंड. सो द प्रिसाइज मेथड बाय विच द वर्कर्स फॉर्म देयर एक्सपेक्टेशन ऑफ फ्यूचर प्राइसेस देयरफॉर इन्फ्लुएंसेस द इफेक्ट दैट चेंजेस इन एग्रीगेट स्पेंडिंग हैव ऑन एम्प्लॉयमेंट. आप देख रहे हो यहाँ पर भी एक्सपेक्टेशन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. अब आते हैं मेरे बच्चों अडेप्टिव एक्सपेक्टेशन हाइपोथेसिस. मैंने बताया था ना डिटेल में सिखाऊंगा, तो आइए सिखाते हैं. बेटा नाम से ही समझ लो अडेप्टिव एक्सपेक्टेशन. यू अडेप्ट बेस्ड ऑन योर एक्सपीरियंस. सपोज आपको किसी ने कहा कि एक मूवी बहुत खराब है, सबने बोला बहुत खराब है, लेकिन आपने देखी और आपको अच्छी लगी, तो डोंट यू थिंक आपका व्यू पॉइंट चेंज हो जाएगा. आप किसी और को बोलोगे तो आप कहोगे ठीक है. सो ये आपके अपने एक्सपीरियंस पर है कि आपकी एक्सपेक्टेशन कैसी बनेगी, अडेप्ट कैसे करोगे आप. आइए एग्जाम्पल सीखते हैं. अकॉर्डिंग टू दिस अ पर्सन विल चेंज और अडॉप्ट हिज एक्सपेक्टेशन ऑफ एनी वेरिएबल बाय सम फ्रैक्शन ऑफ द डिफरेंस बिटवीन द वेरिएबल्स एक्चुअल वैल्यू लास्ट पीरियड एंड व्हाट ही वाज एक्सपेक्टिंग इट टू बी इन द लास्ट पीरियड. तो एक एग्जाम्पल से दिखाता हूँ. इमेजिन दैट द इन्फ्लेशन रेट यू वर एक्सपेक्टिंग फॉर द लास्ट ईयर वॉज 10%. इफ लास्ट ईयर इन्फ्लेशन वॉज इंडीड 10%, देन एज पर अडेप्टिव एक्सपेक्टेशन थ्योरी यू विल नॉट चेंज योर एक्सपेक्टेशन this year 10% as well. But if the last year inflation was 20%, then you will change your expectation upward. That is more than 10% this year. आप याद करो ब्लैंचार्ड में भी मैं सिखाता था ना कि वो वेज सेटर्स विल रिवाइज देयर एक्सपेक्टेशन अपवर्ड्स. तो एक्सपेक्टेशन हर जगह है और वो अडेप्टिव ही तो था. उनका एक्सपीरियंस जो प्राइस का था एक्चुअली में वो नहीं आता था, तो वो अडेप्ट करते थे. रिमेंबर ब्लैंचार्ड. So if the inflation last year was 4%, then you will lower your expectation about inflation this year between 10 to 4. डाउनवर्ड चला जाएगा. सो द हाइपोथेसिस डज नॉट प्रिडिक्ट द एग्जैक्ट अमाउंट बाय विच यू रेज और लोअर योर एक्सपेक्टेशन, बट एक डायरेक्शन तो दे देगा. अब जैसे पिछली बारी 10 सोचा था 20 निकला इन्फ्लेशन, तो आप अपवर्ड जाओगे. पिछली बारी 10 सोचा था 4 निकला इन्फ्लेशन 4%, तो लोअर जाओगे. सो स्पेसिफिकली पीपल विल रेज देयर एक्सपेक्टेशन इफ द एक्चुअल वैल्यू लास्ट पीरियड वॉज हायर देन वट देवर एक्सपेक्टिंग, एंड दे विल लोअर देर एक्सपेक्टेशन इफ द एक्चुअल वैल्यू लास्ट पीरियड वॉज बिलो वट देवर एक्सपेक्टिंग. इफ देर एक्सपेक्टेशन लास्ट पीरियड टर्न आउट टू बी करेक्ट, दे विल नॉट ऑब्वियसली चेंज देयर एक्सपेक्टेशन. आइए फीचर्स पढ़ते हैं बेटा अडेप्टिव एक्सपेक्टेशन थ्योरी के. पहला एग्जाम्पल चाहिए. For example, if inflation rate that spy rises from 5 to 20 and remain there, so people expectation of inflation will gradually rise until they have homed in on to the new rate of 20%. यानी वो बढ़ाते रहेंगे बढ़ाते रहेंगे बढ़ाते रहेंगे. Similarly, if pie falls from 20 to 5 again and remains there, once again people's expectation will gradually fall until they have homed in the new rate of 5%. So this has an appealing feature which says that while people can be fooled temporarily, but by the type of changes we have assumed in the inflation rate, they will not be fooled in longer run. It may take some time for people to adapt to their expectation, but eventually they will catch on. जब तक वो actually में जो हो रहा है उसको पकड़ लेंगे वो, ठीक है उनकी past की expectation अलग रही होंगी, लेकिन अगर actual experiences अलग आ रहे हैं, actual values अलग आ रही हैं, so slowly but surely they will catch on to that particular value. Second, we could use the last example in a variety of cases. जैसे हमने inflation use किया, उसकी जगह unemployment, interest rate, रेट ऑफ ग्रोथ ऑफ रियल इनकम, ये भी यूज़ हो सकते थे, एंड आपका जो कंक्लूजन होता वो सेम ही रहता. थर्ड, अ थर्ड फीचर ऑफ दिस हाइपोथेसिस इज दैट इट अलाउज अस टू रिलेट एक्सपेक्टेड अनऑब्जर्वेबल वेरिएबल टू एक्चुअल ऑब्जर्वेबल वेरिएबल्स. आई शुड राइट अनएक्सपेक्टेड अनऑब्जर्वेबल वेरिएबल टू एक्चुअल ऑब्जर्वेबल वेरिएबल्स. टू सी दिस वी मस्ट फर्स्ट पुट द अडेप्टिव एक्सपेक्टेशन हाइपोथेसिस इन टू अ सिंपल एल्जेब्रिक फॉर्म.
एक एग्जाम्पल से सीखते हैं. इमेजिन दैट वी वॉन्ट टू यूज द कंसेप्ट ऑफ एक्सपेक्टेड इनकम विच कैन बी यूज फॉर कंजम्पशन रिलेशन. वी डोंट हैव अ डायरेक्ट मेजर ऑफ एक्सपेक्टेड इनकम, दैट इज इट इज अनऑब्जर्वेबल कि फ्यूचर में कितनी इनकम होगी. बट वी यूज द अडेप्टिव एक्सपेक्टेशन हाइपोथीसिस इज करेक्ट. बट इफ वी यूज द अडेप्टिव एक्सपेक्टेशन हाइपोथीसिस इज करेक्ट, देन द फॉलोइंग विल बी ट्रू इफ इट इज करेक्ट. So YET minus 1 is equal to alpha YT minus 1 minus YET minus 1. क्या मतलब है? YET expected income in the period T, YET minus 1 is the actual income in period T minus 1. यहाँ तक बात क्लियर? And alpha is a positive coefficient which is less than 1. आइए सिखाते हैं. ये है आपके expected income period T में. ये पिछले साल जो आपकी expectation थी, ये जो actual income हुई है मेरे बच्चों, ये जो actual income हुई है, और ये जो है आपकी last year की income. अल्फ़ा वो एक पॉजिटिव कांस्टेंट है मेरे बच्चों. अब इसको हम रीराइट कर लेते हैं बेटा. एज वाई ई टी इज इक्वल टू अल्फ़ा वाई टी माइनस वन प्लस वन माइनस अल्फ़ा, ये कॉमन हो गया वाई ई टी माइनस वन. सो अब इसको हम कैसे रिलेट कर सकते हैं? कहते हैं बट इफ इक्वेशन टू इज जनरली ट्रू देन इट मस्ट बी ट्रू दैट लास्ट पीरियड एज वेल एंड सो ऑन. सो अलजेब्रिकली हम बैकवर्ड जाएंगे टू से पीछे. सो वही इक्वेशन है, देखो बस पीछे जाते जाएंगे. माइनस वन माइनस टू माइनस थ्री माइनस टू माइनस थ्री माइनस फोर एंड सो ऑन. सो यूजिंग इक्वेशन 3 to 5 वी कैन सब्सिट्यूट वाई टी माइनस वन इन इक्वेशन 2. उसको मर्ज कर दिया हमने 3, 4, 5. सो दिस लिंक्स द अनऑब्जर्वेबल वेरिएबल्स दैट इज एक्सपेक्टेड इनकम टू द ऑब्जर्वेबल वेरिएबल्स दैट इज एक्चुअल इनकम इन प्रीवियस पीरियड. अब इसको मैं सिंपल भाषा में समझाऊँ, आपने यहाँ से समझना है इसको, ठीक है? पिछले साल आपने सोचा था आपकी इनकम 1 लाख रुपए होगी, ठीक है? निकली 1,20,000, ठीक बात? अब फ्यूचर में इनकम कितनी होगी वो तो नहीं पता ना, नहीं पता. लेकिन आप एक एक्सपेक्टेशन फॉर्म कर सकते हो कि एक बात तो तय है कि 1 लाख से ज़्यादा होगी. तो दैट्स हाउ यू कैन रिलेट अनऑब्जर्वेबल विच इज एक्सपेक्टेड इनकम टू ऑब्जर्वेबल विच इज द एक्चुअल इनकम यू हैड इन द लास्ट पीरियड. सो दिस इज हाउ इट वर्क्स. लास्ट ईयर हमने एक्सपेक्ट किया था 1 लाख, निकला 1,20,000. तो अब अगले साल की हमारी एक्सपेक्टेड इनकम क्या होगी फॉर श्योरिटी के साथ नहीं पता, बट डायरेक्शन तो पता है ना, दैट इज मोर देन 1 लाख. आगे बढ़ते हैं गाइस. So, it suggests that the expectation of any variable can be written purely as a function of past values of the actual variable. The coefficient attached to each leg are all less than 1. अब ये जो coefficient है ना, ये एक तरह से आप ये समझ लो, वो जो अल्फा था वो ये है कि it could be 0.4, 0.6, जिसका मतलब पता है क्या? आपने लास्ट ईयर एक्सपेक्ट क्या किया था इनकम? सर 1 लाख. एक्चुअल क्या निकली थी? सर 1,20,000. कितनी एक्स्ट्रा? सर 20,000. तो अब ये जो अल्फा है ना, ये जो coefficient है, सपोज ये 0.4 है, तो आप ये मान के चलोगे कि इस 20,000 का 40%, That is 8,000 is your permanent increase in income. तो आप अगली बारी 1,08,000 के को मानोगे कि ये मेरी इनकम होनी चाहिए या इसके ऊपर होनी चाहिए, ठीक है? So the most recent observation on actual income dominate the formation of expectation about future income. As a result, we link the unobservable expected income to the observable values of actual income in say only 4 years, and we will not be far wrong. ये जरूर है कि आपका जो बिल्कुल immediate year होगा उसका impact सबसे ज़्यादा होगा. अब आते हैं बेटा जनरल करेक्टरिस्टिक्स ऑफ रेशनल एक्सपेक्टेशन. पहला, एरर्स ऑफ रेशनल एक्सपेक्टेशन ऑन एन एवरेज 0 होते हैं. बताता हूँ कैसे. इट फॉलोज दैट द एरर मेड ईच पीरियड बाय द रेशनल फोरकास्टर विल इक्वल द एक्चुअल वैल्यू ऑफ वी दैट इज अ रैंडम कंपोनेंट इन दैट पीरियड. रैंडम कंपोनेंट होते हैं कि जिसकी वजह से आपका एरर आया हो. अब एक बार बताओ, आपने पिछले साल सोचा था 1 लाख, निकली 1,20,000, तो अगले साल आप वही सोच रहे थे ना 1 लाख से ज़्यादा, बट कोविड आ गया. तो अब ये एक ऐसा रैंडम कंपोनेंट है जिसकी वजह से चेंज आ गए हैं. सो समटाइम्स द एरर विल बी पॉजिटिव, समटाइम्स नेगेटिव, समटाइम्स 0, बट ऑन एन एवरेज अपने आप को कैंसिल आउट करेंगे और ऑन एन एवरेज आपके रैशनल एक्सपेक्टेशन के एरर 0 रहेंगे. क्योंकि बेसिकली ना, एरर अगर आएगा तो उस चीज पर आएगा जो आपके पास, जिसकी इन्फॉर्मेशन नहीं थी. तो वो बेटर भी कर सकता है आपके, आपने जो सोचा उससे ज़्यादा भी हो सकती है वैल्यू, उससे कम भी हो सकती है, लेकिन ऑन एन एवरेज 0 रहेगी क्योंकि रैंडम वेरिएबल जो होते हैं वो आपके हाथ में वैसे भी नहीं. तो एरर जो है वो ऑन एन एवरेज 0 ही रहेंगे. एरर्स ऑफ रेशनल एक्सपेक्टेशन एग्जिबिट नो पैटर्न. सो अडेप्टिव एक्सपेक्टेशन हाइपोथेसिस डज नॉट इंडिकेट व्हेन द मेथड ऑफ फोरकास्टिंग विल चेंज और हाउ. इट डज एडमिट्स द पॉसिबिलिटी ऑफ अ पैटर्न टू फोरकास्टिंग एरर, बट इट इज साइलेंट अबाउट द लाइकली रिस्पॉन्स टू द रिकग्निशन ऑफ सच अ पैटर्न.
This theory rules out any pattern in forecasting error and is more precise about when the method of forming expectation will change. For if expectation are rationally formed, the forecasting error will equal the random element in the process determining the variable being forecast. And by assumption, this random element itself exhibit no pattern. मैंने अभी आपको क्या बोला? Random है, कुछ भी हो सकता है. तो जब आप उसके बारे में ही श्योर नहीं हो, तो आपका कोई पैटर्न क्या होगा उसके बारे में भी श्योर नहीं हो सकते अगर एरर आया तो, क्योंकि एरर आएगा उस रैंडम एलिमेंट की वजह से. अब किसने सोचा था कोविड हो जाएगा या इतनी बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी? सडनली ऐसे हो सकता है आपकी इकोनॉमी बड़ी ज़बरदस्त बूम कर जाए किसी भी वजह से. तो वो रैंडम कंपोनेंट है, उसका कोई पैटर्न नहीं है कि कब वो उठ जाएगा, कब बढ़ जाएगा, कितना बढ़ जाएगा, कितना घट जाएगा. इसीलिए जो एरर्स हैं वो कोई पैटर्न भी नहीं दिखाएंगे, क्योंकि वो एरर्स उस रैंडम एलिमेंट पर ही डिपेंड करते हैं. रैशनल एक्सपेक्टेशन आर द मोस्ट एक्यूरेट एक्सपेक्टेशन. वेल, फोरकास्ट ऑफ एनी वेरिएबल से इनकम मेड यूजिंग ऑल द अवेलेबल इन्फॉर्मेशन ऑन द ट्रू प्रोसेस डिटरमाइनिंग वाई आर बाउंड टू बी एटलीस्ट एज एक्यूरेट एज एंड यूजली मोर एक्यूरेट देन फोरकास्ट ऑफ वाई मेड ऑन सम अदर बेसिस. आप बताओ, रैशनल एक्सपेक्टेशन, शुरू में मैंने बताया आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन, आपकी रैशनैलिटी, इस पर डिपेंड करता है ना. तो अगर आप इन चीज़ों के बेसिस पर अगर कोई एक्सपेक्टेशन लगा रहे हो, इट हैज़ टू बी करेक्ट. So the expectation formed in accordance with the process actually determining the variable will be a more accurate expectation than one formed on another basis. Thus there is no scope to be more accurate than the rational expectation method, but there is a plenty of scope to be less. मैं अपने पास इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे जा रहा हूँ, अपना दिमाग लगा के जा रहा हूँ. तो डोंट यू थिंक, मैं आपको स्टार्टिंग भी दिखा देता हूँ. यहाँ आपने लिखा था ना, तीन चीज़ों पे डिपेंड करता है. ह्यूमन रेशनिंग, मैं अपनी रेशनिंग के अपने दिमाग के हिसाब से चल रहा हूँ. इन्फॉर्मेशन जो है उसको यूज़ कर रहा हूँ. पास्ट एक्सपीरियंस जो है उसको भी दिमाग में रख के कर रहा हूँ. देन डोंट यू थिंक इट्स बाउंड टू हैपन कि मेरे एक्यूरेट रहेंगे एक्सपेक्टेशन. अब वो रैंडम कोई कंपोनेंट आ जाए तो वो अलग बात है, वो मेरे हाथ में नहीं. कुछ क्रिटिसिज्म है. पहला है प्लॉजिबिलिटी ऑफ रेशनैलिटी. आपने कहा था आप अपनी रेशनैलिटी यूज़ करोगे. वेल, हु विल डिफाइन, हु विल से वेदर यू आर रेशनल और नॉट? रेशनैलिटी तो एक सब्जेक्टिव टर्म है. आइए देखते हैं. हाउ मेनी पीपल विल बी एबल टू टेल वट इज़ मनी सप्लाई? सो वट इज़ बिंग रेशनल? होम यू विल कंसिडर एज रेशनल? सो इफ पीपल आर मेकिंग एक्सपेक्टेशन ऑन एनी पर्टिकुलर थिंग, से मनी सप्लाई, देन दे ऑट टू नो द मीनिंग ऑफ इट एंड इट्स रिलेटेड कंसेप्ट लाइक इन्फ्लेशन. सो असेंशली दिस क्रिटिसिज्म इज दैट अ मेजर अजम्पशन बिहाइंड रेशनल एक्सपेक्टेशन इज इम्प्लॉजिबल. आई मीन यू कॉन्ट बी श्योर, यू कॉन्ट डिफाइन वट इज रेशनैलिटी. आई मीन इट इज सब्जेक्टिव, इट वेरीज फ्रॉम पर्सन टू पर्सन. अवेलेबिलिटी ऑफ इन्फॉर्मेशन, ऑल ऑफ अस वॉज कि मैं इन्फॉर्मेशन यूज़ कर रहा हूँ उसके बेसिस पे एक्सपेक्टेशन लगा रहा हूँ. वट इफ़ द इन्फॉर्मेशन इज नॉट अवेलेबल? वट इफ़ द अवेलेबल इन्फॉर्मेशन इज नॉट करेक्ट? पढ़ते हैं. इन आउटलाइनिंग द थ्योरी ऑफ रेशनल एक्सपेक्टेशन वी एज्यूम दैट द प्रोसेस डिटरमाइनिंग वाई इज नोन एंड एट द वैल्यूज एट द एंड ऑफ द पीरियड टी माइनस वन. बट इफ़ वट इफ द प्रोसेस डिटरमाइनिंग वाई कंटेन्स वेरिएबल्स द वैल्यू ऑफ विच आर नॉट नोन एट द एंड ऑफ पीरियड टी माइनस वन, हाउ विल अ रेशनल एजेंट देन फोरकास्ट? Thus, if proper information is not available, then there will be some errors in expectation. That is, there cannot be a rational expectation in the absence of information. Or, agar information hai but it is not correct, then also you may not have a rational expectation. So, guys, ये पूरा basic था expectation का. आपको MA economics वगैरह में help करेगा. Main paper के exam की तैयारी के लिए जो second video आएगा इसका, वो आपको ध्यान से देखना होगा. Paper में उसी में से ज़्यादातर आएगा.